तीसरे मैं देखती हूँ लोगों में खांसी बहुत आती है, पूरी समय खांसते रहते हैं। तो फिर धूल की भी, यहाँ धूल की वजह से यहाँ के धूल में एलर्जीज़ है। उसके लिए ज़रूरी है कि आप श्री कृष्ण का नाम लेकर के हाथ में थोड़ा सा मक्खन, इस उंगली में थोड़ा सा मक्खन लेकर के अंगूठे में, और नमक लेकर के मुंह में अंदर ले जाके, वहाँ एक परजीभ होती है, उसको छूने का और उसको दबाने का। उससे ऐसे 3 बार करना चाहिए, उससे खांसी बंद हो जाएगी। और एक चीज़ जिसे यहाँ पीपली, लेंडी पीपली कहते हैं, पता नहीं आप जानते हैं कि छोटी छोटी, उसको मुंह में रखने जब तक खांसी आती, और फिर उसको फेंक देने का। उसको मुंह में सिर्फ रखने का और उसको फेंक देने का, उसको खाने का, क्योंकि वो बहुत तुरश होती है।